आज की वीडियो में हम होंडा अमेज पार्ट 2 के अंदर बॉडी सेटिंग, वेल्डिंग, पेंटिंग और कंप्लीट बॉडी फिटिंग देखने वाले हैं। अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप हमारे चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। हेलो एवरीवन, माय नेम इज वेलकम टू कार डेंटल ब्रदर्स। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी वीडियो। पार्ट 1 में हमने इसका पैनल लगा के चेक किया था। पार्ट 2 के अंदर हम इसके पार्ट को कटिंग करके डबल जोड़ लगा के इसकी सेटिंग चेक करेंगे। सारी चीज़ें मिलाने के बाद, थिकनेस मिलाने के बाद इसकी प्रॉपर सेटिंग देख सकते हैं हम। ये प्रॉपर अपनी जगह पे है। डबल जोड़ मेटल की नई पुराने की मजबूती के लिए दिया जाता है ताकि उसके जोड़ के अंदर उसकी स्ट्रेंथ बनी रहे। उसके बाद हम इस पे पक्की वेल्डिंग कर देंगे। कंप्लीट बॉडी को मिला के हम इस पे पूरी वेल्डिंग करने वाले हैं, जो ये प्रोसेस चलता रहेगा।
प्रोसेस ख़त्म होने के बाद जहाँ हमने वेल्डिंग की है वहाँ हम वेल्डिंग मेटल को बॉडी के बराबर लाएंगे और उसके बाद ये पेंट होने के बाद कुछ ऐसी दिखती है, तो आप देख सकते हैं। इस पे ओरिजिनल पेंट ही हुआ है, कंपनी में जो होता है सेम प्रोसेस से। इसके अंदर आप देख सकते हैं शाइनिंग, इसके अंदर रफनेस भी नहीं है। इसके बाद हम इस कार की फिटिंग करना शुरू करेंगे, आप भी देख सकते हैं। अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगे, अगर आपका कार में इंटरेस्ट है, अगर आप बॉडी ट्रिक्स एंड टिप्स जानना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। कंप्लीट फिटिंग करने के बाद ये कुछ ऐसी लगती है, जो आप देख सकते हैं। ये कंप्लीट प्रोसेस इंश्योरेंस में हुआ है।